सर आपको कढ़ाई पनीर बनाना सिखाएंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं इसमें किचन किंग क्या क्या डाल दिया सर इसमें? नमक, कस्तूरी मेथी, गरम मसाला और धनिया पाउडर डाल चुके हैं। हम खा रहे हैं। अब इसमें हम हल्का हल्का ये दोनों ग्रेवी डालेंगे। देखते हैं आप लोग। ये इसमें पनीर डाल दिया है। ये कढ़ाई पनीर बस रेडी हो चुका है। कढ़ाई पनीर